13 से 14 दिन के बच्चे हो जाएंगे, हल्की हल्की आइज उनकी ओपन होनी स्टार्ट हो जाएंगी, तो वो अलर्ट मोड में आ जाएंगे। आपका लेटर हुआ है, आप उसके अंदर डेफनेस ना आए, ठीक है, आपने एक तो मुझे बोल दिया कि इनब्रीडिंग नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल ठीक है, अगर ना आए और पपीज हो गए हैं तो आप कैसे चेक करते हो? देखो, फर्स्ट डे, सेकंड डे, थर्ड डे तो कोई भी चेक नहीं कर सकता, क्योंकि बच्चे अपने फॉर्मेट में ही नहीं रहते। एक वीक तक बच्चे ना तो उनकी आइज खुलती है ना कुछ खुलती है, तो आप उनमें कंफर्म कर ही नहीं सकते बिल्कुल भी, वो रेस्पॉन्स नहीं देंगे उस टाइप का। जब 13 से 14 दिन के बच्चे हो जाएंगे, हल्की हल्की आइज उनकी ओपन होनी स्टार्ट हो जाएंगी, बिल्कुल एक नॉर्मल तरीका है। आप सपोज करो बेबी ने अपनी मदर का दूध पी लिया पूरा प्रॉपर, वो ले ली, वो नींद में चले गए, आप बिल्कुल शांत रूम है, हम रूम खोलो, रूम खोलोगे तो सबसे पहले ना एक्टिव हो जाएंगे वो बच्चे। जब आप कदम चलोगे या उनकी मदर भौंकेगी तो वो नींद से भी उठ जाएंगे। ये आप टेस्ट 2 से 3 बार कर दो। कोई भी टॉयज ले लो, उसे पुश करोगे तो वॉइस आएगी, तो वो तुरंत ना सोते सोते एकदम उठ जाएंगे। अगर वो बहुत ज्यादा गहरी नींद में भी हैं तो वो वाइब्रेट करेंगे। कुछ बच्चे जो हल्के होंगे, कुछ होते हैं क्या अपना सबका होता है, कुछ ज्यादा जो सुल्लड़ होंगे तो वो क्या करेंगे, जैसे आप करोगे तो वो एकदम झटके से हिलेंगे। और जो बिल्कुल फुल एक्टिव होंगे उस टाइम, उसमें जिनका फुल एक्टिव का मतलब जो थोड़ा सा जिनके अंदर मिल्क कम होगा। अच्छा, तो अगर पेट पूरा फुल हो गया तो आदमी होता है बिल्कुल गहरी नींद में चला जाता है, दो आवाज मारो तो सेकंड वाली में सुनता है। तो जैसा हो रहा आप उसे पुश करोगे और बीप आएगी तो वो अलर्ट मोड में आ जाएंगे। तो इसका मतलब डेफनेस नहीं है।